देखो भाई, अगर आप भी WWE के सभी रेसलर की ताकत को फेक मानते हो तो जरा 40 सेकंड रुककर इन 3 खतरनाक रेसलर को भी देख लो, जिन्होंने अपनी असली ताकत को दिखाकर WWE की पूरी ऑडियंस को शौक तो कर ही दिया था। लेकिन इनमें से लास्ट वाला रेसलर इतने ज्यादा खतरनाक है कि उसने अपनी उम्र 35 साल होने के बावजूद भी WWE के सारे रेसलर का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। इसलिए वीडियो पर एक 2 रुपए वाला लाइक जरूर कर देना। नंबर 3, ब्रोक लेसनर, क्योंकि साल 2003 के स्मैकडाउन में ब्रोक लेसनर ने 200 किलो के बिग शो को सुप्लेक्स मारकर पूरा का पूरा रिंग ही तोड़ दिया था। नंबर 2, मार्क हेनरी, इसने साल 2011 के एल इन अ सेल में बिग शो को स्टील केज के अंदर से ऐसा धक्का मारा था कि इसकी वजह से स्टील केज तक टूट कर गिर गया था। नंबर 1, गोल्डबर्ग, इसने अपनी 35 साल की उम्र में भी बिग शो जैसे भारी रेसलर तक को 7 फीट ऊपर हवा में उठाकर जैक हैमर लगा